सर्दियों में नज़ला, ज़ुकाम और खांसी मामूल के मसाइल हैं, जो कि ना सिर्फ बच्चों को बल्कि बड़ों को भी अक्सर ये मसाइल रहते हैं। और इन मसाइल को इम्प्रूव करने के लिए या बेहतर करने के लिए या ये ना हो, उसके लिए कुछ टिप्स हैं जो मैं आपसे आज शेयर करूँगी। सबसे पहले तो कोशिश करें कि ठंडी और खट्टी चीज़ों से परहेज़ करें। अ, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें सर्दियों में भी ठंडा पीने की आदत है, ठंडा पानी है, कोल्ड ड्रिंक्स हैं, या ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो खट्टी हैं, वो खाने की उनको आदत होती है। सबसे पहले तो ये स्पेशली बच्चों की आदत होती है, तो उनको ये रोकें। अक्सर ये होता है कि आप सर्दियों में आमतौर पे डिस्पेंसर्स या फ्रिज में ठंडा पानी रखना बंद कर दिया जाता है, लेकिन बच्चे अपनी अलहदा से एक बोतल बना के फ्रिज में रख देंगे कि मैंने ठंडा पानी ही पीना है, या वो अपनी वाटर बॉटल को, स्कूल की बॉटल को फ्रिज में रख देंगे कि मैंने स्कूल में ठंडा पानी लेके जाना है। या कुछ बड़े भी ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम सर्दियों में भी हमें ठंडा पानी पीने की आदत है, हम रूम टेम्परेचर वाला पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते या हमें आदत नहीं है। तो ये सिर्फ आदत बदलने की बात है। कोशिश करें कि सर्दियों में जो आप पानी पिए वो रूम टेम्परेचर वाला पानी हो, यानी वो फ्रिज में रखा हुआ ना हो या उसमें बर्फ ना डाली हुई हो और वो ठंडा ना हो। इसी तरह अगर आप कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल अव्वल तो करना ही नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी अगर आप किसी वजह से कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल कर रहे हैं ओकेजनली, तो कोशिश करें कि वो ठंडी ना हो या उसमें बर्फ का इस्तेमाल ना किया जाए। उसके अलावा ऐसी तमाम ग़िज़ाएँ जो बहुत ज़्यादा स्पाइसी हैं, उनको भी खाने से परहेज़ करें, क्योंकि स्पाइस जाके जो मिर्चें हैं या बहुत ज़्यादा ऑयल है, ये जाके एसिडिटी का बायस बनता है, और जब आपको एसिडिटी होती है तो रिफ्लक्स की वजह से जो एसिड ऊपर आता है उससे आपका गला ख़राब होता है और वो अस्थमा को भी ट्रिगर करता है। तो ऐसे तमाम लोग या बच्चे या बड़े जिनको अस्थमा के मसाइल रहते हैं या एसिडिटी के मसाइल रहते हैं, उनको आपने देखा होगा कि वो सर्दियों में बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं। हर वक़्त पूरी सर्दियाँ ही वो कहते हैं कि हमें खाँसी है या अस्थमा है या हमारा गला ख़राब है। तो ये एक बहुत टिपिकल वजह है, और लोग एसिडिटी को अंडर एस्टिमेट करते हैं। ये बहुत सारी और बीमारियों की वजह बनती है। तो अगर आपको एसिडिटी नहीं है, आप फ्राइड फूड नहीं खा रहे या बहुत हेवी बहुत ज़्यादा मसालों वाला फूड नहीं खा रहे, तो आपको कभी भी ये मसला नहीं होगा। लेकिन अगर आपको रूटीन में तेज़ स्पाइसेस खाने की आदत है, यानी तेज़ मसाला जात हो और बहुत ज़्यादा ऑयली खाना खाने की आदत है, तो यकीनन आप एसिडिटी का शिकार रहते होंगे। एंड पाकिस्तान में तकरीबन 80 से 90% जो लोग हैं उनको एसिडिटी यानी मैदे में तेज़ाबियत के मसाइल हैं। और एक रीसेंट सर्वे किया गया और रिसर्च की गई, जिससे ये पता लगा कि इस साल पाकिस्तानियों ने बहुत ज़्यादा तादाद में एंटासिड कैप्सूल्स और दवाइयों का इस्तेमाल किया है, और उसकी जो अमाउंट थी, जितने रुपए उस पे खर्च हुए थे एनुअल बाय पाकिस्तानीज़, वो कुछ अरब में थे। तो अगर आप इतना पैसा लगा के एसिडिटी कम करने की दवाई खा रहे हैं, तो क्या आप उसको घर में बचा नहीं सकते अपने आप को एसिडिटी से? आप सिर्फ अपनी डाइटरी मॉडिफिकेशन करके घर में कम मसाला जात वाली चीज़ें खा के, कम ऑयल वाली, हल्की नमक मिर्च में बनी हुई चीज़ें खा के एसिडिटी से बच सकते हैं। सो ये 2 मेजर फैक्टर्स हैं जो सर्दियों में अस्थमा को भी ट्रिगर करते हैं। एक तो स्मोक भी एक मेजर फैक्टर है कि जिन लोगों को ऑलरेडी सांस के मसाइल रहते हैं या खांसी का मसला रहता है, वो स्मोक की वजह से मजीद बढ़ जाता है। और दूसरा ये एसिडिटी है। ये दोनों मसाइल जो हैं आपकी नज़ले, ज़ुकाम और खांसी को ट्रिगर कर सकते हैं या आपके अस्थमा को ट्रिगर कर सकते हैं। ये आपके और बहुत सारे मसाइल को ट्रिगर कर सकते हैं बच्चों में, और जो बड़े बुजुर्ग हैं उनमें नमूनिया की हद तक इसकी कॉम्प्लिकेशंस जा सकती हैं। एक और बात जो आपको आपकी इम्यूनिटी बेहतर करने में हेल्प करेगी और आपके बच्चों की इम्यूनिटी बेहतर करने में हेल्प करेगी, वो है सूप का इस्तेमाल या यखनी का इस्तेमाल। जब सर्दी आती है ना, तो हमारा दिल करता है कि हम थोड़ी थोड़ी देर बाद कोई गर्म चीज़ का इस्तेमाल करें। अब उसमें बजाय इसके कि आप चाय या कॉफ़ी का इस्तेमाल करें, कोशिश करें कि आप डेली अपने घर में या एक दिन छोड़ के एक दिन अपने घर में सूप या यखनी का इस्तेमाल जो है वो फ्रीक्वेंट कर दें। उसके लिए ख़वातीन अक्सर जो है वो फ्रीज़र में यखनी भी स्टॉक करके रख लेती हैं, और जब ज़रूरत पड़ती है तो 10 मिनट में वो सूप बन सकता है। और अगर आपने चिकन के श्रेड्स किए हुए हैं तो आप उसको मुख्तलिफ स्टाइल्स में बना सकते हैं। यूट्यूब पे थाउजेंड्स ऑफ वीडियोज़ पड़ी हैं जो आपको वेजिटेबल और चिकन सूप्स या यखनी बनाने की रेसिपीज़ मिल जाएंगी। वो आपकी क़ुव्वत मुदाफ़अत को बढ़ाती हैं, और उसमें जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपकी चाय कॉफ़ी से बहुत फ़र्क होते हैं। अगर आप चाय कॉफ़ी को एज अ वार्म बेवरेज इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो आपके जिस्म से पानी को निकाल रही है, आप मज़ीद डिहाइड्रेट हो रहे हो।
लेकिन अगर आप सूप या यखनी का इस्तेमाल करें तो आपके न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो और ऐड हो रहे हैं आपकी बॉडी में, और आपकी जिस्म की कुव्वत मुदाफ़ियत जो है वो बढ़ रही है। आपके जिस्म से पानी नहीं निकालती, वो डिहाइड्रेटिंग फूड्स नहीं है। तो इन मोर देन 100 वेज वो आपकी बॉडी की इम्यूनिटी को बेहतर करेंगी, आपकी बच्चों की इम्यूनिटी को बेहतर करेंगी। अगर आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उनकी इम्यूनिटी को बेहतर करेंगी। और आप इसका फ्रीक्वेंट इस्तेमाल कोशिश करें कि जब सर्दियां शुरू हों तो आप फ्रीक्वेंटली ना घर में सूप और यखनी ज़रूर बनाते रहें। मुख्तलिफ तरह से बनाएं, बदल बदल के, ताकि बच्चे एक ही उससे बोर ना हो जाए, और आमतौर पर बच्चों को सूप पसंद भी होता है। अच्छा, इसके अलावा कोशिश करें कि जो सीजनल फ्रूट्स हैं, चूंकि हम सर्दियों की बात करें तो सर्दियों में जो भी फ्रूट्स अवेलेबल हैं वो ज़रूर अपने घर में लाएं, और फ्रूट घर में ख़त्म ना होने दें। वो आपको बेहतरीन इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगा, और हर तरह से आपकी जो इम्यूनिटी बूस्टिंग है उसको इम्प्रूव करेगा। आप घर पे सेहतमंद ग़िज़ा का इस्तेमाल करें। अगर आप घर में जो खाना पका रहे हैं, अगर वो आप मार्केट से जो घी या ऑयल है वो लेने की बजाय हल्का सा देसी घी में बनाना शुरू कर देंगे तो उसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। जो घर का बना हुआ घी या मक्खन है उसका इस्तेमाल का कोई और अल्टरनेटिव नहीं है। वो बाहर के बने हुए, मार्केट के बने हुए घी या मक्खन से 1000 दर्जे बेहतर है। तो कोशिश करें कि घर बच्चों को ये आदत डालें कि नाश्ते में वो स्लाइस पे मक्खन लगा के ले लें, ताकि उनकी इम्यूनिटी बेहतर हो, और वो प्रेफरेबली होममेड हो, वो बाहर का मक्खन ना हो, वो बाजार का मक्खन ना हो। इसी तरह जो आप घर पे अगर आप बच्चों को नाश्ते में पराठा बना के देते हैं, या आप संडेज ओनली बच्चों को नाश्ते में पराठा बना के देते हैं, या अगर आपको वीक में हर रोज पराठा खाने की आदत नहीं है, इतवार के दिन आपके घर में देसी नाश्ता बनता है, तो आप उसमें रेगुलर ऑयल या घी की बजाय देसी घी का इस्तेमाल करें। और बच्चों को आप इसके अलावा ऐसी बॉल्स, एनर्जी बॉल्स बना के दे सकते हैं जिसमें आपके मुख्तलिफ सीड्स हों, नट्स हों, और हल्का सा उसमें बिल्कुल टेस्ट करने के जितना कि वो चीज़ों को बाइंड कर सके, उसके लिए आप देसी घी का इस्तेमाल करें। तो ये कुछ इम्यूनिटी बूस्टिंग के लिए टिप्स हैं जो बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बड़े भी, और बूढ़े बुजुर्ग भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो 65 ईयर्स प्लस एज के जो हमारे बुजुर्ग हैं वो बिल्कुल बच्चों जैसे होते हैं। अगर उनको इन्फेक्शन शुरू हो जाए तो उसको रोकना बहुत मुश्किल होता है, वो बढ़ता चला जाता है। लेकिन हमें कोशिश क्या करनी है कि हम वो इन्फेक्शन शुरू ही ना होने दें। तो इन्फेक्शन शुरू नहीं ना होने दें के लिए ज़रूरी है कि आप ऐसी तमाम चीज़ों का इस्तेमाल करें जो आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत को बेहतर करें। अगर आप वर्किंग मदर हैं तो कोशिश करें कि संडेज़ को आप अपने बच्चों के लिए एनर्जी बॉल्स बना के रख लें। इसकी मुख्तलिफ रेसिपीज़ मुख्तलिफ चैनल्स पे अवेलेबल हैं। आपने बस करना ये है कि उसमें आपने कोई बाहर की यानी बाजार की बनी हुई चीज़ नहीं डालनी। जो इंग्रेडिएंट हैं वो ऑर्गेनिक हों। अगर आपने उसमें हल्का सा मक्खन या घी का इस्तेमाल करना है तो वो भी होममेड हो। उसमें बेशुमार नट्स और सीड्स का इस्तेमाल करें तो आपके बड़े इजीली अवेलेबल जो हैं वो सीड बॉल्स बन जाते हैं, या मुख्तलिफ तरह की अलसी की पिनियाँ भी मार्केट में अवेलेबल हैं। मुख्तलिफ तरह की जो नट्स के प्रोडक्ट्स हैं वो अवेलेबल हैं। लेकिन द टिप इज़ कि आपने उसको मिनिमम शुगर रखनी है, उसमें आपने उसमें मिनिमम घी का इस्तेमाल करना है। शुगर फ्री भी वो लोग बनाते भी हैं और बनवा भी लेते हैं। मुख्तलिफ होम बेस्ड ईटरीज मौजूद हैं जो ऐसी चीज़ें आपको घर पे बना के दे देती हैं। और एज एन हेल्दी ऑल्टरनेट टू शुगर आप उसमें गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो आपके पास 1000 तरीके हैं कि आप अपनी डाइट को मॉडिफाई कर सकते हैं और उसको बेहतर कर सकते हैं कि वो आपको इम्यूनिटी बूस्टिंग की तरफ ले जाए। और ये बच्चों और बड़ों दोनों के लिए ये सारी टिप्स बहुत ज़्यादा यूजफुल साबित होंगी सर्दियों के मौसम में।